पीछे यहाँ पे हाथी वाथी आता है क्या? ये हाथी का गु है ना? हाँ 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 ये देखना। ओ तेरी हाँ? ये अच्छा है। हाँ रे कहाँ फंस गए हम। पक्का हाथी का ही है। पक्का हाथी का ही है। ये इतना बड़ा होता नहीं। हाँ अगर नहीं बोलता होता हाथी का तो अभी तक बिंदास चला गया होता। ये 15-20 मिनट हुआ गया है। रात का होगा भी कुछ सूखा नहीं है। अबे पागल है, अभी ये बैठे हैं मच्छर उसके ऊपर। भाई मच्छर ये सब ये करके खाया है। अंदर गया वो। अंदर नहीं। हाँ हाँ ये उठा के खाया है। ये पूरा ग्रुप